तो गाइज पहले आप लोग ये साउंड इफेक्ट सुनिए। तो हाँ, तो गाइज कुछ इस प्रकार के साउंड इफेक्ट आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल ही कॉपीराइट फ्री और बिल्कुल ही फ्री में आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आप लोग का वीडियो जो है बहुत ही अच्छा बनेगा और वायरल भी होगा। ठीक है, क्योंकि ये सारे साउंड इफेक्ट बहुत ही अधिक यूज़ होते हैं। चलिए आपको बताते हैं आपको ये सारे साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करने हैं बिल्कुल ही फ्री में। आप लोग को गूगल या किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और सिंपली वहाँ पर सर्च करना है आप लोग को माई इंस्टेंट करके। ठीक है, आपको सिंपली माई इंस्टेंट करके आप लोग को यहाँ पर सर्च करना है। ठीक है, जैसे सर्च करेंगे यहाँ पर देखिए यही वाला वेबसाइट को ओपन कर लेना है। ठीक है, जो यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आप लोग का ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप लोग को साउंड इफेक्ट एक बार हम लोग सुना देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग को साउंड इफेक्ट सुनने के लिए सिंपली बटन्स पर क्लिक करना है। देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से बहुत सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पर मिल जाएंगे, जिसका यूज़ आप लोग जो है अपने वीडियो को अच्छा बनाने के लिए कर सकते हैं। जैसे हमें जो है ये फा वाला को डाउनलोड करना है, तो क्या करना है, सिंपल इस पर आप लोग को क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से ओपन होगा और इसको डाउनलोड करने के लिए सिंपल यहाँ पर देखिए पहला तो आपको इसको यहाँ पर देखिए MP3 डाउनलोड MP3 इसी पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, सिंपली आप लोग इस पर क्या कीजिए, क्लिक कर दीजिए। जैसे क्लिक करेंगे आपका ऊपर में देख सकते हैं डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया। हम लोग ओपन पर क्लिक कर देंगे, हम लोग का ओपन भी हो जाएगा, देख सकते हैं। तो देख सकते हैं इस प्रकार से आप लोग भी बहुत सारे साउंड इफेक्ट अलग अलग प्रकार से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। सारे साउंड इफेक्ट बिल्कुल ही कॉपीराइट फ्री है और ये सारे साउंड इफेक्ट बहुत ही अधिक ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। तो इस प्रकार से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ।